अगर आपकी छाती और फेफड़ों में सालों से बलगम जमा हुआ है, जड़ से बाहर हो जाएगा दोस्तों। बलगम जिसको जमा रहता है ना अंदर फेफड़ों के अंदर, वो आपको बार बार बीमार करता है, बार बार इन्फेक्शन करता है, जिसके कारण आपको सर्दी जुकाम की शिकायत बार बार होने लग जाती है। सांस लेने में दिक्कत होती है, छाती जो है आपकी हमेशा छाती में भारीपन बना रहता है। तो बलगम को, जमे हुए बलगम को एकदम बाहर करने के लिए आपको बेहद ही रामबाण सा उपाय बता रही हूँ। सिर्फ 3 दिन आपको आजमाना है और आपका पूरा बलगम बाहर हो जाएगा। और आपको मैं ऐसा तरीका भी बताऊंगी दोस्तों, एक बार बलगम निकल गया ना तो दोबारा वो कभी ना जमे। तो आप वीडियो को पूरा देखना, इसमें सारी बातें बताई जाएंगी जिससे कि आप अपने जमे हुए बलगम से छुटकारा पा सकते हो। तो इस नुस्खे के लिए हमने यहाँ पे दोस्तों ये मुलेठी ली है। जो मुलेठी होती है ना, इसको मुलेठी की जड़ के नाम से भी बोलते हैं और मुलेठी के नाम से भी बोला जाता है। आपके यहाँ इसको किस नाम से जानते हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, जिससे सभी को इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी हो जाए और सभी इसका फ़ायदा उठा सकें। बड़ी आसानी से मिल जाएगी, जहाँ पे आपको जड़ी बूटियों का आयुर्वेद की दुकान पे इसका पाउडर और ये दोनों चीज़ें आपको आसानी से मिल जाएंगी अगर आप लाना चाहते हैं। तो जिनको ये समस्या है ना, वो ज़रूर आजमा कर देखना, आपको 100% फ़ायदा मिलेगा इससे। मैंने पहले एक नुस्खा और शेयर किया हुआ है, आप वो भी आजमा सकते हो, लेकिन वो सर्दियों का है। लेकिन अभी गर्मियों के टाइम में आपको ये नुस्खा बता रही हूँ, रामबाण नुस्खा है। अगर आपको समस्या है तो ज़रूर लें। इस नुस्खे से ना तो आपको पेट में किसी भी तरह की गर्मी वगैरह होने वाली है, क्योंकि ये नुस्खा जो है गर्मियों के लिए ही है दोस्तों, और आपको जो कफ है ना उससे भी छुटकारा मिल जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पे मुलेठी और मुलेठी का पाउडर दोनों चीज़ें हैं, दोनों चीज़ें आपको आसानी से मिल जाती हैं। तो आप इस नुस्खे के लिए लेकर आएंगे मुलेठी का पाउडर। मैंने आपको दिखाने के लिए यहाँ पे साबुत जो है मुलेठी रखी हुई है, तो इसी का ये पाउडर बनता है और ये भी बाज़ार में आसानी से मिल जाता है। आप एक बार 20 रुपये का ले आए तो आपका काम हो जाएगा। बहुत ज़्यादा महंगा भी नहीं होता है और आपको ज़्यादा लगता भी नहीं है, थोड़े से में ही काम हो जाता है। दूसरी चीज़ आपको इसके साथ में ले लेनी है दोस्तों, काली मिर्ची। जो काली मिर्ची होती है ना, काली गोल मिर्च, वो आपको लेनी है। काली मिर्च के अंदर मिनरल, प्रोटीन, विटामिन्स, फाइबर और कार्बोहाइड्रेट्स बहुत अधिक मात्रा में होते हैं दोस्तों। और काली मिर्च ऐसी होती है जिनको गले में कफ जमा रहता है, किसी किसी को ऐसे लगता है कि हमेशा कुछ अटका रहता है, या स्वेलिंग है गले में, इन्फेक्शन है, तो उसमें बेहद फ़ायदा करता है। तो आपको यहाँ पे इसके साथ में काली गोल मिर्च लेनी है। अब इसका बनाने का तरीका जान लेते हैं और आप वीडियो को पूरा देखना, जिससे आपको इसकी परफेक्ट क्वांटिटी और कितनी मात्रा में हम सारी चीज़ें ले रहे हैं वो पता लग जाए। तो आपको लेनी है यहाँ पे काली मिर्च जो है वो 4 काली मिर्ची ले लें, और इनको हम यहाँ पे थोड़ा सा तोड़कर फिर इस्तेमाल करेंगे इस तरीके से। साबुत अगर आप डाल रहे हैं तो आपको ज़्यादा डालनी पड़ेंगी, इसलिए आप इनको तोड़कर डालें, जिससे इसके जितने भी पोषक तत्व हों सारे आपको अच्छे से मिले। तो इस तरीके से इनको दरदरा सा तोड़ लें, बहुत ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद में दूसरी चीज़ आपको डालनी है, यहाँ पे जो आपने मुलेठी का पाउडर लिया है ना, वो इसके अंदर डालेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको एक बात और बता देती हूँ, जिनके घर में मुलेठी रखी हुई है वो मुलेठी का साबुत का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच मुलेठी पाउडर, यानी एक बार में आप 5 ग्राम मुलेठी पाउडर जो होता है उसका इस्तेमाल कर ले, काफ़ी रहेगा। अगर आप साबुत जो आपने देखी ना मुलेठी की जड़ जो होती है, डंडी जो होती है, वो ले रहे हैं तो आप कम से कम 7 से 8 डालें इसके अंदर, क्योंकि एक 1.5 इंच की आती हैं वो, तो आपको इतनी डालनी होगी। अब इसमें हम डालेंगे 1 गिलास पानी, यानी कम से कम 200 ml पानी आपका होना चाहिए। आप चाय वाले कप से भी भरकर डाल सकते हो, 2 कप फुल भर के। इसको रखेंगे गैस के ऊपर और इसमें अच्छा सा उबाल आने देंगे। मुलेठी जो होती है ना, ये टेस्ट में भी ना तो ये खट्टी होती है ना ये कड़वी होती है दोस्तों, हल्की सी मीठी सी होती है। तो आप यहाँ पे सोच रहे होंगे कि इसमें मीठा डालें, तो आपको ज़रूरत नहीं है मीठा डालने की। और आगे मैं आपको एक ऑप्शन और दूंगी, आप इस तरीके से भी इसको तैयार करके जो है इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसको आपको जब तक बॉईल करना है, जब तक आपने जैसे 1 गिलास पानी डाला है वो आधा बच जाए, तब तक आप इसे बॉईल करके ले लें। कम से कम 5 से 6 मिनट का टाइम लगेगा।
इसको आपको ज़रूरत नहीं है कि आप एकदम धीमी आंच पर पकाएं, नहीं, अच्छे से बॉईल कर ले अगर आप पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो। और अगर साबुत मुलेठी डाल रहे हैं आप तो उसको थोड़ी सी देर ज़्यादा उबालें आप धीमी आंच पर। अभी इसको छानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसका जितना पाउडर था वो इसके तले में बच गया है, और थोड़ा बहुत इसमें गया भी होगा तो वो कप में नीचे बच जाएगा, कोई बात नहीं है। अब इसके बाद में बात आती है यहाँ पे मीठा डालने की दोस्तों। तो आप इसमें गुड़, चीनी, शक्कर किसी का इस्तेमाल ना करें। जब ये गुनगुना सा रह जाए ना, बहुत ज़्यादा गरम गरम लेने की आपको ज़रूरत नहीं है, हल्का सा गरम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गरम नहीं। तो आप इसके अंदर डालें 1 चम्मच भरकर शहद। शहद जो होता है ना, ये भी ऐसी चीज़ है दोस्तों कि ये भी आपका जितना भी पुराना कफ जमा हुआ है ना, उसको पूरे को बाहर करने में बहुत ज़्यादा फायदा करता है। अब बात आती है उनके लिए जिनको शहद का सेवन नहीं करना है, मीठी चीज़ें नहीं खानी है, जैसे डायबिटीज या शुगर वाले, तो वो इसे बिना शहद के भी ले सकते हो, जो मुलेठी है उसके और काली मिर्ची के साथ में बनाकर। लेकिन जो मीठा ले सकते हैं वो शहद ज़रूर ऐड कर ले, तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, जल्दी फ़ायदा मिलेगा। अब इसको लेना कब है आपको? इसको लेना है आपको रोज़ाना शाम को। खाना जब आपका हो जाएगा ना, उसके 1 घंटे के बाद में और सोने से 1 आध घंटे पहले आप इसे पीकर सो जाएं। ध्यान ये रखना, एकदम ठंडा नहीं होना चाहिए, नॉर्मल नहीं होना चाहिए, हल्का सा ये गुनगुना होना चाहिए, थोड़ा सा गर्म होना चाहिए जब आप इसे पिएंगे। तो रोज़ाना शाम को आपको ये 1 कप पीना है दोस्तों, 3 दिन तक लगातार। आपका कफ आप देखेंगे दूसरे दिन से ही निकलना शुरू हो जाएगा। अगर आपको फ़ायदा मिलता है इससे, कफ आपका निकल रहा है, बहुत ज़्यादा जमा हुआ है, तो आप इसे 2-4 दिन ज़्यादा भी ले सकते हो, लेकिन 3 दिन तो ज़रूर ले। 3 दिन में ही आपको इसका बेहद लाभ मिलेगा। हो सकता है आपका कफ जो है जड़ से बाहर हो जाए निकल कर। अब आप दोबारा नहीं बनने देना चाहते ना, तो मुलेठी पाउडर आप अपने पास रखें और सप्ताह में 1-2 दिन इसे ज़रूर ले लें, जिससे कि आपका जो कफ है वो फेफड़ों में, चेस्ट में, गले में जम ही ना पाए। तो आप 1-2 बार इसे ले सकते हो। ये नुकसान नहीं करती है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है दोस्तों मुलेठी जो होती है ये। तो आप इसका इस्तेमाल गर्मियों में भी कर सकते हो, ये ठंडी तासीर की होती है। लेकिन बात आती है कफ निकालने की, तो रामबाण होती है दोस्तों कफ निकालने के लिए, गले के इन्फेक्शन के लिए, सर्दी जुकाम के लिए। तो ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया हो ना, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि एक शेयर से आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन बहुत सारे जनों की इससे मदद होगी, सबको फ़ायदा मिलेगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर देना और कमेंट करके बताना नुस्खा आपको कैसा लगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।